सर्दी, खांसी, जुकाम जड़ से हो भगाना तो इसे जरूर बनाना। बहुत ही आसान विधि से कम समय में बनाएं। बच्चे बड़े बूढ़े सभी को बनाकर खिलाएं और बीमारियों को दूर भगाएं। 250 ग्राम अदरक ली गई है, इसे भून लिया गया है। भूनने के बाद इसके छिलके आपको निकाल देना है। फिर इसे कट करने के बाद मिक्सी के जार में बारीक पेस्ट बना लेंगे। जितना आपने अदरक लिया है उतना गुड़ डालकर कढ़ाई में अच्छी तरीके से पका ले। जब गुड़ गल जाए तब इसमें हम लोग पिसी काली मिर्च डालेंगे। काली मिर्च डालने के बाद काला नमक और थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल दिया गया है। हल्दी पाउडर डालने के बाद अमचूर पाउडर, ये सब हमारे पेट के लिए फायदेमंद होते हैं। इसके बाद अच्छी तरीके से मिक्स करने के बाद इसे हम लोग ठंडा करेंगे। जब ठंडा हो जाएगा तो हल्का इस तरह से खींचेंगे। खींचने के बाद इसे पीस पीस में कट कर लेंगे। आप कोई भी शेप दे सकते हैं। थोड़ा सा मिश्री का पाउडर डाल दिया गया ताकि अलग अलग रहे। इसे घर पर बनाएं और महीनों तक रखकर खाएं। बहुत ही फायदेमंद है सेहत के लिए हमारे। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर कर दो प्यारे।